कि बेटियां नसीब से तो बेटे दुआओं के बाद आते हैं। अजी हम लड़के हैं जनाब, हम कुछ जिम्मेदारियों के साथ आते हैं। आधी उम्र जिम्मेदारियां समझने में गुजर जाती है तो आधी उसे निभाने में। पूरा बचपन किताबों में गुजरता है तो जवानी कमाने में। ये जिम्मेदारियां उम्र के साथ बढ़ती है, ये बुढ़ापे में भी कम नहीं होता। अजी कौन कहता है जनाब हम लड़कों की जिंदगी में कोई गम नहीं होता। कभी बेटा बनकर तो कभी बाप का फर्ज निभाना पड़ता है। कभी खाने के लिए नखरे होते हैं तो कभी खाली पेट भी चलाना पड़ता है। कभी माँ की गोद में सोते हैं तो कभी जिम्मेदारियों की बोझ में। कभी नौकरी की तलाश